નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ નવ વિષય છે હિન્દી તેમાં દ્વિતીય સત્રમાં પાઠ ત્રેવીસ આ પાઠનું નામ છે જબ મેને પહેલી પુસ્તક ખરીદી આ પાઠના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડિયો લાઇક કરો શેર કરો અને

बालक भारती बाहर की पुस्तकें और पत्र पत्रिकाएं ही ज्यादा पढ़ते थे माँ को चिंता रहती थी कि बिना कक्षा की किताबें पढ़े लड़का पास कैसे होगा एक दिन पिता ने पुत्र से वादा कराया ही कराया कि वह पाठ्यक्रम की किताबें किताबें भी ध्यान से पढ़ेगा और माँ की चिंता दूर करेगा बालक भारती पर इसका असर हुआ उन्होंने जी तोड़ परिश्रम किया जिससे तीसरी और चौथी कक्षा में उनके अच्छे अंक आए पांचवी कक्षा में वे फर्स्ट आए तो माँ की आंखों में आंसू आ गए। उसने बेटे को गले से गला लिया लगा लिया इस प्रकार स्कूली पढ़ाई पर माँ के जोर देने से बालक भारती पाठ्यक्रम की पुस्तकें में भी ध्यान से पढ़ने लगे और उन्होंने माँ की चिंता दूर की बीजो प्रश्न लेखक की प्रिय पुस्तक कौन सी थी वे किन बातों से संबंधित थी लेखक की प्रिय पुस्तक स्वामी दयानंद सरस्वती की जीवन सत्यार्थ प्रकाश थी उसमें ऐसी-ऐसी जिनमें तत्कालीन पाखंडों का विरोध करने में स्वामी जी ने अदम्य साहस दिखाया था स्वामी जी मूर्ति पूजा के विरोधी थे ईश्वर और सत्य की खोज में वे तीर्थों जंगलों में खोप भटके थे और उन्होंने साधुओं का संग किया था वे रूटियों का खंडन करते थे उन्होंने अपने हत्यारे हाँ को क्षमा कर दिया था इस तरह दयानंद जी से संबंध रखने वाले अनेक बातें बड़ी रोचक शैली में उनकी जीवनी में दी गई है त्यार पची त्रिजो प्रश्न माँ के दिए हुए रुपयों का लेखक ने क्या किया क्यों जवाब माने भारती जी को पिक्चर देखने के लिए दो रुपये दिए थे माँ चाहती थी कि इन रुपयों से टिकट लेकर लेखक अपना मनोरंजन करे लेकिन लेखक ने ऐसा नहीं किया उसने माँ के दिए हुए रुपयों से देवदास नाम की पुस्तक खरीद ली उसका कारण यह है कि लेखक के मन में किताबें इकट्ठे करने की धुन सवार हो गई थी त्यार पी प्रश्न नंबर बे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो दो वाक्यों में लिखिए पहला प्रश्न बचपन में लेखक के घर में कौन कौन सी पत्रिकाएं आती थी जवाब लेखक के घर में आर्य मित्र साप्ताहिक वेदोदय सरस्वती और गृहिणी ये पत्रिकाएं आती थी इनके अलावा बाल सखा और चमचम ये -चम दोनों ये दो बाल पत्रिकाएं खास लेखक के लिए आती थी बीजो प्रश्न बचपन में लेखक को स्वामी दयानंद जी की जीवन जीवनी क्यों पसंद थी जवाब स्वामी दयानंद जी की जीवनी रोचक शैली में लिखी हुई थी और अनेक चित्रों से थी। उसमें स्वामी जी के जीवन की अनेक रोमांचक घटनाएं जो लेखक को प्रभावित करती थी इसीलिए बचपन में लेखक को स्वामी दयानंद जी की जीवनी अधिक पसंद थी त्यार त्रीजों प्रश्न लेखक को अंग्रेजी में सबसे अधिक अंक पाने के बाद उपहार में कौन सी दो पुस्तकें मिली थी और उनसे लेखक को क्या जानकारी प्राप्त हुई अंग्रेजी में सबसे अधिक अंक पाने पर लेखक को उपहार में दो अंग्रेजी पुस्तकें मिली थी पहली पुस्तक से लेखक को पक्षियों की जातियों उनकी बोलियों और आदतों के बारे में जानकारी मिली दूसरी पुस्तक ट्रस्टी दरक थी जिससे लेखक को जहाज के प्रकारों तथा नाविक नाविकों और मछलियों के बारे में जानकारी प्राप्त हुई चौथो प्रश्न लेखक की माँ ने लेखक को कितने रुपये दिए क्यों लेखक की माँ ने लेखक को पिक्चर देखने के लिए दो रुपये दिए थे लेकिन लेखक पुस्तक की दुकान दस आने की देवदास नाम की पुस्तक खरीदते हैं। त्यार पे प्रश्न नंबर त्रन निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए पहला प्रश्न लेखक को बचपन से क्या शौक था जवाब लेखक को बचपन में पाठ्यक्रम से बाहर की पत्रिकाई पुस्तकें आदि पढ़ने का शौक था लेखक के पिता कहाँ के प्रधान थे लेखक के पिता रानी मंडी स्थित आर्य समाज संस्था के प्रधान थे त्रीजों प्रश्न लेखक लेखक की प्रिय पुस्तक कौनसी थी जवाब लेखक की प्रिय पुस्तक स्वामी दयानंद सरस्वती की जीवनी सत्यार्थ प्रकाश थी चौथो प्रश्न लेखक कौन सी फिल्म देखने गए माँ ने फिल्म देखने के लिए दो रुपये दिए थे लेकिन लेखक ने देवदास नाम की पुस्तक खरीद ली फिल्म नहीं देखी पांचवो प्रश्न लेखक के मा की माँ की आंखों में आंसू क्यों आ गए जवाब कल्पना न होने पर भी भारतीजी पांचवी कक्षा में फर्स्ट आए तो खुशी के मारे माँ की आंखों में आंसू आ गए त्यार पी प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित शब्दों के हिंदी शब्द लिखिए लाइब्रेरी તેને હિન્દી લીખીએ આરંભ તો તેનો વિરોધી શબ્દ અંત આનંદ શોક જીવન મૃત્યુ છોટા બડા દુઃખ સુખ ત્યાર છઠ્ઠો પ્રશ્ન નિમ્નલિખિત વાક્યો મેસે साधारण संयुक्त तथा मिश्रित वाक्यों को पहचान कर नाम लिखिए पेलु वाक्य मेरे पिता आर्य समाज रानी मंडी के प्रधान थे और मां स्त्री शिक्षा के लिए आदर्श कन्या पाठशाला की स्थापना की थी संयुक्त वाक्य बीजू वाक्य साधारण वाक्य त्यार पे तीजु वाक्य ते संयुक्त वाक्य चौथु वाक्य मिश्रित वाक्य पांचम वाक्य, वाक्य। साधारण वाक्य त्यार प्रश्न नंबर सात संधि विग्रह कीजिए તો અહીં આપણે સંધિ છોડવાની છે છે તો રમેશ ઈશ ત્રીજું દેવોચિત દેવવત્તા ઉચિત ચોથું સુરેશ સુર વત્તા ઈશ વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં આપણે ધોરણ નવ વિષય છે હિન્દી તેમાં પાઠ ત્રેવીસ તેમના સ્વાધ્યાય સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળના કાવ્યના સ્વાધ્યાય સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબ્સ્ક્રાઇબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું કાવ્ય ચોવીસની અંદર ત્યાં સુધી આવજો